हेलो स्टूडेंट, लेट अस स्टडी द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द ग्रेविटेशन। इन दिस वन पार्ट वी विल लर्न द वेरिएशन ऑफ जी ड्यू टू लैटिट्यूड, एस्केप वेलोसिटी एंड द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इन डिटेल। नेक्स्ट वन, लेट अस स्टडी दिस वन डायग्राम। फॉर दिस वन we have to find out the variation of the g with the latitude. To study this one part, we have to understand first the what is meant by the latitude. So latitude is the angle between the equatorial line and the radius vector is called as the latitude. So here this is the point E. Here the angle is zero and this is the equatorial plane and this is the equatorial line and this is the radius vector. So latitude is the angle between the equatorial line and the radius vector is called as the latitude. Here the value of the angle, that is the latitude at the equator, is zero. As we go towards the pole, then its value of the angle is go on increasing. At the north pole, it is become 90 degree. Whereas again, here it is zero, that is the value of the latitude is zero here. And again, we go towards the south pole, then the value of the angle, that is the latitude, is the 90 degree. Again, the any point here which will move in a circular orbit, that is it will be move in this one plane, that is in equatorial plane. Same way here, suppose the point P having the mass m, suppose it is here, then it is also revolve like this, that is in this one plane. So here these two plane are parallel to each other. This is the equatorial plane and this is the another plane. So these two planes are parallel to each other. Again, to study this one part, that is the variation in acceleration due to gravity with the latitude. Just now I explained you what is the latitude. For this one, let us understand this one figure. This is the equator. This is the equator and this is the dotted circle. This is the equatorial plane. And suppose point P is here, whose mass is m, then that point is, that is the, that object is also revolve in a circular orbit. So it will perform the circle, this circle and this circle will be parallel to each other. Then, so latitude, just now I explained, it is the angle made by the radius vector of any point from the center of earth with the equatorial plane. So it is from the center of earth, that is this is the equatorial line, this is the radius of the circle, so this is called as the angle and that is the latitude. So here its value is ranges from the 0 degree at equator and the 90 degree at the pole. Just now I told you the value of the latitude at the equator is the 0 degree and at the pole, both the pole, it should be 90 degree. Then, as you know that the earth rotates about its polar axis with its constant angular velocity from west to east direction, that is west to east direction. So, the every point on the surface of the earth, every point on the surface of earth will be moved in a circle to the parallel to the equator. Then motion of the mass m at point P on the earth is shown by the dotted line, that is dotted circle with the center is at O dash. This is the circle, it will perform the circular motion and the, with the circle having the center at O dash and the radius is R here. Whereas the radius of the earth is capital R. Here OP is the radius of the earth,
which is the capital R. Now the latitude of the point P is phi. This is the phi, and the radius of the this one circle is R. Here this angle and this one angle. Now this one is the another circle. That point P, that is of object at point P whose mass is m, it will perform the circle and whose radius is small r, and the radius of Earth is capital R. So here they will perform the circle, and the latitude at point P is phi. As I already explained you, the same diagram is here. This is the angle and this is the angle. These two angles are having the same measurement because they are alternate angle. And you know that, student, आपको पता है कि alternate angle का measurement कितना होता है? Same होता है, which is phi here. Now we will measure the angle here. Angle EOP. Angle EOP is the phi. And the angle OPO dash is also the phi, because they are alternate angle. Now suppose we consider this one triangle, because we are going to find out the acceleration due to gravity at point P. So here cos phi, this is the triangle which is 90 degree over here, and this is the R and this is the A, R. So this is the angle phi. So cos phi is the adjacent upon hypotenuse. So what is adjacent? Adjacent is R. Hypotenuse is capital R. So cos phi will be small r upon R, and that's why this R is equal to R cos phi. As E being the point on equator and the angle OP dash is the phi, which is one same one. Now according to the geometry, just now I explain you, R is equal to capital R into the cos phi. Now here, students, the any particle or any object when perform the circular motion, then it is acted by the centripetal acceleration, and which is directed toward the center of the circle. So here the object whose mass is m and it is situated at point P, it performs the circular motion, so that due to circular motion, this centripetal acceleration will be act on it. So here centripetal acceleration is directed toward the center of the circle. All of you know this one. So it is the AR is equal to R omega square. Now let us put the value of this small r, which is R cos phi. So if you put the value of it, that is small r, which is the R cos phi, so this is become the R omega square cos phi. Then component of this centripetal acceleration along PO, that is along PO, that is along the center of the circle, is just now we found, which is A is equal to AR cos phi. So isme AR ki value put karte. AR की वैल्यू है R ओमेगा स्क्वायर कॉस फाइ. इफ यू पुट दैट वैल्यू, व्हाट विल गेट? A इज इक्वल टू R ओमेगा स्क्वायर कॉस फाइ इनटू कॉस फाइ. सो व्हाट विल गेट? विल गेट A इज इक्वल टू R ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर फाइ. नाउ दिस इज द हियर एट पॉइंट P, इट इज द इफेक्टिव एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी G डैश एट पॉइंट P is directed toward the center of the circle. See here, student, this is the radius and it is also directed toward the center of circle, and this circle is also directed, that is point P here. It is this effective acceleration due to G dash at point P is directed toward the center of the earth, so that G dash is equal to G minus A. So अगर हम a की वैल्यू पुट करते हैं, जो कि r ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर फाइ है, तो हमें क्या मिलेगा? g डैश इज इक्वल टू g माइनस a, दैट इज a इज r ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर फाइ. सो लेट अस पुट द वैल्यू ऑफ 8. व्हाट विल गेट? g डैश इज इक्वल टू g माइनस
r omega square cos phi. Now, we are interested to find out the value of the GE at the equator as well as at the pole. At the equator, what is the angle? Angle is phi. So, phi is 0 degree here at point E. And that's why if you put the value of phi as 0 degree, then G dash is equal to G minus R omega square cos square 0 degree. Now, cos 0 is 1. And that's why G dash is equal to G minus R omega square. Then, at the pole, here and here, what is the value of the G? So, G dash means G. That is, phi is 90 degree. And that's why if you put the value of phi as 90 degree in this one equation, then G dash is equal to G minus R omega square. G dash, this phi will be replaced by 90 degree. Now, cos 90 is 0. And that's why this term become 0. So, G dash is equal to G. Now, here, this is the G dash minus is equal to G minus R omega square. That is, it is reduced by the R omega square. And here, at the pole, it is G dash is equal to G. So, we can conclude here that is this value is the minimum value. And here, it is the maximum value. So, we can write at the equator, its value is the minimum value. That is, the value of G dash is minimum. And at the pole, its value is maximum. Then, next part of it is the effect of shape of the earth. Effect of shape of the earth, to study this one, first one, student dekho, earth ko bolte hai sphere shape hai, lekin actual mein earth ka shape sphere nahi hai. Earth ka shape kaisa hai? Ellipsoid, matlab ellipse jaisa uska shape hai. Matlab ye jo middle part hai na uska, wo jyada hota hai. Than the this one. So here the shape of the earth is assumed to be sphere, but actually it is the ellipsoid. Now the equatorial radius, matlab kya hai ye equator ka place hai. So equatorial radius kitna hai uska? RE is 6378 kilometer. Aur pole ka radius kitna hai? Ye pole hai na? Pole ka radius kitna hai? RS, which is 6356 किलोमीटर. तो अगर आप यहाँ पे ऑब्जर्व करते हो तो रेडियस ऑफ द अर्थ क्या है? रेडियस ऑफ द अर्थ इज ग्रेटर देन द रेडियस ऑफ द पोल. और यहाँ से भी हमें समझ में आता है कि रेडियस ऑफ द अर्थ एट दैट इज द इक्वेटोरियल रेडियस अर्थ का ज्यादा है कंपेरेटिवली पोलर रेडियस. अब देखिए यहाँ पे रेडियस जाता है, लेकिन यहाँ पे इक्वेटर, यहाँ इक्वेटर पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना है, और यहाँ पे पोल पे रेडियस कम है लेकिन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वहां पे क्या है. तो अगर आप हम यहाँ पे देखते हैं तो हमें ये समझ में आ रहा है कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन इक्वेटर इज 9.7804 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. मतलब इक्वेटर पे यहाँ पे उसकी वैल्यू है 9.7804 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. एंड ऑन द पोल, ये पोल है, सो ऑन द पोल इट्स वैल्यू इज 9.8322 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. मतलब हम यहाँ पे अगर ऑब्जर्व करते हैं तो पोल पे वैल्यू क्या है? ज्यादा है. लेकिन पोल पे रेडियस कितना होता है? पोलर रेडियस अर्थ का कम होता है, लेकिन वहां पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ये उसकी वैल्यू ज्यादा होती है, और इक्वेटर पे उसकी वैल्यू कम है. यहाँ पे 9.7804 है, यहाँ पे 9.8322 है. मतलब यहाँ पे ज्यादा है और यहाँ पे उसकी वैल्यू कम है. सो जी इज अगेन जी एम अपॉन आर स्क्वेयर. जी इज ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट, एम इज मास ऑफ द अर्थ, एंड आर इज रेडियस ऑफ द अर्थ. सो हियर द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट पोल इज on pole is greater than the acceleration due to gravity at equator. So here the again the radius of the radial equatorial radius of the earth is greater than the polar radius of the earth.
तो ये जो है इसमें पोलर एट द पोल एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ज्यादा है, लेकिन उसकी रेडियस कम होती है एंड द ग्रेविटी ये उल्टा है। तो हम यहाँ से क्या कंक्लूड कर सकते हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द रेडियस। अब देखिए ये फिगर, यहाँ पे पर्सन खड़ा है तो उसका वेट कितना है, उसका एक्चुअली एक्चुअली वेट किसके ऊपर डिपेंड होता है, मास इनटू द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो मास तो यहाँ पे रहे या यहाँ पे रहे सेम रहेगा, लेकिन उसका वेट जो है किससे वेरी करेगा, वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटेशन से ही वेरी करेगा। सो द वेट ऑफ द पर्सन एट इक्वेटर इज 978 न्यूटन एंड वेट ऑफ द इक्वेटर एट द पोल इज, उससे क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। यहाँ पे जैसे देखो यहाँ पे है तो पर्सन का वेट है 981 न्यूटन, और यहाँ पे है तो और भी उससे ज्यादा हो जाएगा। तो ऐसा क्यों हो रहा है स्टूडेंट, क्यों हो रहा है, उसका रीजन क्या है पता पता है? तो यहाँ पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या है, कम है। जैसे जैसे उसकी एक्सेलरेशन ग्रेविटी बढ़ती रहती है टुवर्ड द पोल, तो वो क्या हो रहा है, उसका वेट इंक्रीज हो रहा है। नाउ द नेक्स्ट कंसेप्ट इज द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। अब ग्रेविटेशन पोटेंशियल के लिए हमें ये समझना पड़ेगा, ये अर्थ है, इसका मास है कैपिटल एम। अब अर्थ के सरफेस से कोई भी चीज, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट हम ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो क्या होता है, वो नीचे आता है, और जो जोर से फेंकते हैं तो फिर से नीचे आता है। तो कब तक वो नीचे आते रहेगा, तो जब तक उसका ग्रेविटेशनल फोर्स है तब तक वो कोई भी चीज कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ से ऊपर ऊपर हम सरफेस से ऊपर फेंकते हैं तो वो नीचे ही आती है। तो इसका मतलब क्या है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर अर्थ के इन्फ्लुएंस में है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल के अंदर है, तो इट विल बी कम बैक ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ, मतलब वो अर्थ अट्रैक्ट करती है। तो इसका मतलब ये है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ के सरफेस से हम ऊपर फेंकते हैं, वी थ्रो इन अपवर्ड डायरेक्शन, इट विल अट्रैक्टेड बाय द अर्थ, सो इट विल बी कम टू द सर्टन हाइट एंड अगेन इट कम बैक, इट इज अट्रैक्टेड बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स दैट इज टुवर्ड द अर्थ। तो ये क्यों होता है, तो यहाँ पे अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट होता है। तो समझो हमने एक मास कंसिडर किया है जो अर्थ के ग्रेविटेशन फोर्स से बाहर है, मतलब जहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स जीरो है, तो जिसका मास एम जीरो है लेकिन ये इंफिनिटी पे है, तो ये डिस्टेंस इंफिनिटी पे है, तो इंफिनिटी से हमें ये अर्थ के इंफ्लुएंस तक लाना है। तो हम क्या करेंगे, तो उसका सपोज इंफ्लुएंस के ग्रेविटेशनल वर्क डन हो जाएगा, दैट इज द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज देयर। तो अर्थ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होगा, माइनस जी एम अपॉन आर। तो इसका मतलब है कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ऑफ बॉडी एट एनी पॉइंट इन अ ग्रेविटेशनल फील्ड की अर्थ के ग्रेविटेशनल इंफ्लुएंस के अंदर, मतलब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ऑफ बॉडी एट एनी पॉइंट इन अ ग्रेविटेशनल फील्ड इज द वर्क डन टू ब्रिंग अ यूनिट मास फ्रॉम इंफिनिटी टू दैट पॉइंट विथआउट एक्सेलरेशन। ये क्या है, ये है वर्क डन। क्यों हो रहा है, ये किसके लिए हो रहा है, टू ब्रिंग द यूनिट मास, यूनिट मास हम इंफिनिटी से कहां पे ला रहे हैं, टू दैट पॉइंट विथआउट एक्सेलरेशन। तो वर्क डन किसके अगेंस्ट हो रहा है, जैसे ये इधर आ रहा है तो अर्थ खींच रही है ना, द अर्थ विल सप्लाई द एनर्जी टू अट्रैक्ट इट, तो उस वो फोर्स कौन सा होता है, कंजर्वेटिव फोर्स, दैट इज द वर्क डन अगेंस्ट अ ग्रेविटेशन सॉरी कंजर्वेटिव फोर्स एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट इज इक्वल टू इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम। मतलब यहाँ पे वर्क डन हो रहा है किसके अगेंस्ट,
ग्रेविटेशनल फोर्स जो कि होता है कंजर्वेटिव फोर्स एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट विच इज इक्वल टू द इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम। अब वर्क डन क्या होता है स्टूडेंट, वर्क डन होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो दिस फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट इट इज नथिंग बट द पोटेंशियल एनर्जी, और पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है डीयू, दैट इज द वर्क डन। सो हियर डीयू इज द चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी व्हाइल डिस्प्लेसिंग द ऑब्जेक्ट थ्रू डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस है डीएक्स, और एफ क्या है फोर्स एक्टिंग ऑन द ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे स्टूडेंट हमें ये समझना है कि अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स यहाँ तक कंप्लीट यहाँ पे है इन्फिनिटी पे, अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है जीरो होता है। तो जहां पे वो ग्रेविटेशनल फोर्स जीरो है वहां से अगर वो ऑब्जेक्ट को हमें लाना है वो ऑब्जेक्ट को उधर से यहाँ पे लाना है फ्रॉम इंफिनिटी टू दैट पॉइंट लाने के लिए विथाउट एक्सेलरेशन लाना है तो हमें ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की जरूरत होती है। मतलब ये क्या हो रहा है वर्क डन हो रहा है, वर्क डन मतलब चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी हो रहा है। तो ये है कंसेप्ट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। अब उसके बाद पढ़ना है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। अब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है मास इनटू ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। अब मास मतलब जो ऑब्जेक्ट को लाना है जिसकी जिसको हम ला रहे हैं फ्रॉम इंफिनिटी टू दैट पॉइंट, तो एम इज द मास ऑफ दैट ऑब्जेक्ट, और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या है माइनस जी एम अपॉन आर, ये मास ऑफ द अर्थ है ये मास ऑफ द ऑब्जेक्ट है। तो और यहाँ पे माइनस साइन क्यों होता है, क्योंकि वो जो ऑब्जेक्ट होता है ना उसको अर्थ अपने ऊपर अपने तरफ अट्रैक्ट करती है इसलिए वो नेगेटिव साइन होता है। अब इसको सॉल्व किया तो ये क्या आएगा पोटेंशियल एनर्जी इज द माइनस जी एम एम अपॉन आर। तो ये जो आर है स्मॉल आर क्या है आर प्लस एच, ठीक है। अब पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑफ मास एम ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ कितना हो गया है माइनस जी एम एम अपॉन आर, ये स्मॉल आर है ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ के सरफेस पे उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है माइनस जी एम एम अपॉन आर। अब चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी लेना है तो वो क्या आएगी एम जी एच आर अपॉन आर प्लस एच, तो इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड लगेगी दिस एनर्जी रिक्वायर्ड टू रेज एन ऑब्जेक्ट ऑफ मास एम टू द हाइट एच फ्रॉम द अर्थ सरफेस। अब ये जो रेडियस ऑफ द अर्थ है ना ये जो हाइट होती है जिस जो हाइट पे ऑब्जेक्ट है अर्थ सरफेस के ऊपर वो बहुत स्मॉलर है, रेडियस ऑफ द अर्थ इज सो मच ग्रेटर देन दिस वन, तो हम यहाँ पे r प्लस एच को लिख सकते हैं r, तो डेल्टा u क्या हो गया एम जी एच आर अपॉन r, ये r हो गया तो r r गेट कैंसल, तो हमें क्या आंसर मिलेगा स्टूडेंट्स डेल्टा u इज इक्वल टू एम जी एच, दैट इज चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी इज दिस वन। अब उसके बाद में हमें पढ़ना है कि कनेक्शन ऑफ पोटेंशियल एनर्जी फार्मूला विथ एम जी एच। तो ये देखिए ये है अर्थ, अर्थ का सरफेस है, तो ये अर्थ के सरफेस पे हमें जो रेडियस है वो कैपिटल आर होता है, तो कोई भी ऑब्जेक्ट अगर अर्थ के सरफेस पे है ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी माइनस जी एम एम अपॉन आर, दैट इज U1 is equal to minus GMM upon R, ठीक है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे था जिसकी पोटेंशियल एनर्जी ये थी, अब ये ऑब्जेक्ट हम यहाँ पे रखते हैं तो क्या हो जाएगा कि रेडियस ऑफ द अर्थ प्लस ये जो डिस्टेंस रहेगा वो आएगा, तो ये पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी U2 is equal to minus GMM upon R plus H। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है
इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी, तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन लेना पड़ेगा। सो डेल्टा यू इज इक्वल टू यू टू माइनस यू वन करेंगे, यू टू माइनस यू एन। तो यू टू क्या है, माइनस जी एम एम अपॉन आर प्लस एच माइनस यू वन, मतलब माइनस जी एम एम अपॉन आर। अब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, है ना स्टूडेंट, तो हम उसमें से अब क्या करेंगे, जी एम एम कॉमन निकालेंगे। अगर जी एम एम हम कॉमन निकालते हैं तो ब्रैकेट के अंदर क्या आता है, माइनस वन अपॉन आर प्लस एच, और ये प्लस हो जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है ना, तो वन अपॉन आर। तो हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो क्या आएगा, माइनस आर प्लस आर प्लस एच, तो ये आर कैंसिल हो जाएगा दोनों आर, और एच अपॉन आर इंटू आर प्लस एच रहेगा। तो इफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ जी है, तो हमने ऑलरेडी पढ़ा है कि जी एम होता है जी इंटू आर स्क्वायर। अब क्या करेंगे स्टूडेंट, यहाँ पे ये जो जी एम है ना, जिसकी वैल्यू जी आर स्क्वायर है, तो यहाँ पे ये जी एम को हम रिप्लेस करेंगे जी आर स्क्वायर से। अगर हमने उसको जी आर स्क्वायर से रिप्लेस किया तो एक जो आर रहेगा इससे कैंसिल हो जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा, देखिए डेल्टा यू दैट इज चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी और इंक्रीजिंग पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी एम जी एच आर अपॉन आर प्लस एच। फिर से ये जो आर प्लस एच है, ये जो आर होता है ना रेडियस ऑफ अर्थ, ये बहुत ज्यादा होती है एज कंपेयर टू द एच हाइट से, तो हम आर प्लस एच को लिख सकते हैं आर, तो एम जी एच आर अपॉन आर, फिर से वो आर कैंसल हो जाएगा, तो हमें क्या आएगा, हमें आंसर आएगा इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी इज विच इज डेल्टा यू इज इक्वल टू एम जी एच। अब नेक्स्ट हमें पढ़ना है एस्केप वेलोसिटी। अब एस्केप वेलोसिटी की कंसेप्ट क्या है, कि पहले देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट हमें अगर हम अगर अर्थ के ऊपर से ऊपर के साइड में थ्रो करते हैं या फिर फेंकते हैं, तो क्या ऑब्जर्व करते हो आप लोग, कि वो क्या होता है, नीचे आ जाता है, फिर से फेंकेंगे फिर से नीचे आता है, तो वो क्यों आता है, व्हाई इट इज कम बैक ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ, बिकॉज अर्थ अट्रैक्ट इट बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स। अब जब वो ग्रेविटेशनल फोर्स से बाहर जाएगा ना, तभी वो अर्थ के ऊपर वापस नहीं आएगा, मतलब जैसे वो ऑब्जेक्ट अर्थ से हमने थ्रो किया तो वो ऑब्जेक्ट अर्थ ग्रेविटेशनल फोर्स के रेंज के अगर बाहर जाता है तो ही वो अट्रैक्ट नहीं करेगा, मतलब नीचे नहीं आएगा। तो जो वेलोसिटी से हम उसको थ्रो करेंगे तो तब जाके वो वापस नहीं आएगा अर्थ के सरफेस पे, उसको बोलते हैं हम एस्केप वेलोसिटी। तो उसका डेफिनेशन क्या है स्टूडेंट, कि मिनिमम वेलोसिटी विथ विच अ बॉडी शुड बी थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ। देखिए बॉडी शुड बी थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ सो दैट इट एस्केप द अर्थ ग्रेविटेशनल फील्ड, मतलब ऐसे उसको थ्रो करो कि ऐसे मिनिमम वेलोसिटी से थ्रो करो कि वो एस्केप हो जानी चाहिए, वो अर्थ के ग्रेविटेशन फील्ड से बाहर हो जानी चाहिए, मतलब वो नीचे नहीं आएगी। सो दैट वेलोसिटी इज कॉल्ड एज द एस्केप वेलोसिटी, और उसको बोलते हैं वीई। अब इंफिनिटी जो होता है, तो इंफिनिटी डिस्टेंस पे उसका अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स तो जीरो ही होता है, तो ऑब्जेक्ट अगर ऑब्जेक्ट हैज टू रीच द इनफाइनाइट डिस्टेंस इन ऑर्डर टू एस्केप। अब हमें टोटल एनर्जी फाइंड आउट करनी है उसके लिए, और टोटल एनर्जी फाइंड आउट करने के लिए हमें काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी फाइंड आउट करना पड़ेगा। सो टू फाइंड आउट द काइनेटिक एनर्जी एंड द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द ऑब्जेक्ट थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड विद एस्केप वेलोसिटी वी व्हेन इट इज एट द सरफेस ऑफ अर्थ देन इट रीचेस टू द इनफाइनाइट डिस्टेंस, मतलब हमने इस तरह उसको थ्रो करना है अपवर्ड डायरेक्शन में विद वेलोसिटी वीई एस्केप वेलोसिटी, तो वो इंफिनिटी डिस्टेंस पे चला जाना चाहिए, तब जाके वो वापस ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ नहीं आएगा।
नाउ ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, 1/2 mv2। अब ये जो वेलोसिटी है ना वो एस्केप वेलोसिटी होगी, दैट इज द ve। अब पोटेंशियल एनर्जी मैंने आपको पहले ही पढ़ाया है जो कि होती है -gmm/r। अब ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ है ये स्टूडेंट, माइनस साइन क्यू है क्योंकि वो अट्रैक्ट करती है ना अर्थ ऑब्जेक्ट को। अगर हम इन दोनों को ऐड करते तो हमें क्या मिलेगा, काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी। तो इन दोनों को ऐड करते हैं तो हमें ये आएगा। अब जाके आगे देखिए कि जैसे ये देखो यहाँ पे ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ अगर मैं थ्रो करती हूँ कोई भी ऑब्जेक्ट तो जैसे जैसे वो ऊपर जाएगा तो टाइम तो इंक्रीज होना ही है। जैसे जैसे टाइम इंक्रीज होगा वैसे वैसे उसकी काइनेटिक एनर्जी कम कम होते जाएगी, है ना। तो जैसे जैसे टाइम इंक्रीज होता है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कम कम होना है, तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ द ऑब्जेक्ट विल गो ऑन डिक्रीजिंग विद द टाइम एज इट पुल बैक बाय द अर्थ ग्रेविटेशनल फोर्स एंड इट विल बिकम जीरो व्हेन इट रीचेस इंफिनिटी। मतलब जैसे टाइम इंक्रीज होगा वैसे वैसे काइनेटिक एनर्जी उसकी डिक्रीज होती जाएगी और फिर ग्रेविटेशनल फोर्स जहां पे जीरो हो जाएगा तब जाके वो ऑब्जेक्ट इंफिनिटी डिस्टेंस पे पहुंच जाएगा। अब इनफाइनाइट डिस्टेंस पे काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, जीरो, और पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, वो भी जीरो। अब देखो वो क्यों जीरो हो जाएगी, हमारा फार्मूला होता है -gmm/r। अब r की जगह तो इंफिनिटी हो जाएगा क्योंकि वो ऑब्जेक्ट बहुत दूर जा रहा है ना इंफिनिटी तक, तो 1/∞ जीरो होता है। तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, जीरो। तो हम इन दोनों को ऐड करते हैं, पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी, तो क्या हो रही है, जीरो। इसका मतलब एनर्जी क्या हो रही है, कंजर्व हो रही है। अब देखिए यहाँ पे हम दोनों को टोटल एनर्जी जो है उसके हिसाब से अगर पुट करते हैं तो ये तो जीरो हो रहा है। अब ये टर्म को हम राइट हैंड साइड भेजना है, अगर राइट हैंड साइड में इसको भेजते तो हमारा ये स्मॉल m और ये स्मॉल m कैंसिल हो जाता है ना, तो फिर क्या रहेगा, ve स्क्वायर इज इक्वल टू 2gm/r। अगर हम उसका रूट लेते हैं स्क्वायर रूट तो हमें मिलता है √2gm/r। अब देखिए कि अगर हमने g की वैल्यू पुट की, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की, m की वैल्यू पुट की, r की वैल्यू पुट की, तो हमें इसकी वैल्यू आती है एस्केप वेलोसिटी की 11.2 किलोमीटर/सेकेंड, इतनी वैल्यू आती है। अब नेक्स्ट जो है वो देखते हैं, ये जो है ये है अर्थ और ये जो देख रहे हैं ना आप ये उसके सैटेलाइट है, तो सैटेलाइट जो है वो उसके ऑर्बिट में रिवॉल्व होता है अराउंड द अर्थ। तो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट हम यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए ये जो है हमें पढ़ना है तो उसके हिसाब से पहले हमें ये पढ़ना पड़ेगा, जो ये है इक्वेटोरियल प्लेन, ये है ना ये इक्वेटोरियल प्लेन है। तो इस ये ऑर्बिट में अगर कोई भी सैटेलाइट अगर रिवॉल्व करता है अराउंड द अर्थ तो उसको बोलते हैं जियोस्टेशनरी सैटेलाइट एंड द ऑर्बिट को बोलते हैं जियोस्टेशनरी ऑर्बिट, क्योंकि द सेंस ऑफ रोटेशन ऑफ द अर्थ ऐसा है ना। तो सेंस ऑफ द रोटेशन ऑफ द अर्थ और ये जो सैटेलाइट ये ऑर्बिट में रिवॉल्व हो रहा है ना उसका सेंस ऑफ रोटेशन सेम होता है। मतलब इसका सेंस ऑफ रोटेशन मतलब डायरेक्शन ऑफ रोटेशन ऑफ दिस वन सैटेलाइट और ये जो अर्थ है इसका सेंस ऑफ रोटेशन डायरेक्शन ऑफ रोटेशन सेम होता है। अब देखिए दोनों का रोटेशन का डायरेक्शन सेम है और टाइम पीरियड भी सेम है। इसका भी इसका तो अर्थ का आपको तो पता ही है 24 आवर होता है, तो इसका भी 24 आवर होता है, तो दोनों का टाइम पीरियड भी सेम है, रिवॉल्यूशन टाइम पीरियड सेम है और सेंस ऑफ रोटेशन भी सेम है। इसकी वजह से इसको जियोस्टेशनरी सैटेलाइट बोलते हैं और ये है ना फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ ये स्टेशनरी दिखता है,
तो दैट्स वाई इसको जियो स्टेशनरी भी बोलते हैं। अब ये है पोलर ऑर्बिट। पोलर ऑर्बिट में सैटेलाइट रिवॉल्व होता है एंड दैट्स वाई इसको बोलते हैं पोलर ऑर्बिटिंग सैटेलाइट। अब अर्थ के जो सैटेलाइट है ना स्टूडेंट, वो है दो टाइप के, एक है कम्युनिकेशन सैटेलाइट और दूसरा है पोलर सैटेलाइट। अब जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया वैसे ही, दे रिवॉल्व अराउंड द अर्थ इन अ इक्वेटोरियल प्लेन, दे हैव द सेम सेंस ऑफ रोटेशन एट दैट ऑफ अर्थ। ऑल्सो द टाइम जो होता है वो भी सेम होता है, 24 आवर फॉर द अर्थ ऑल्सो फॉर दिस सैटेलाइट। सो ड्यू टू दिस दे अपियर स्टेशनरी फ्रॉम द अर्थ सरफेस एंड हेंस दे आर कॉल्ड एज द जियो स्टेशनरी और द जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। उसको हम कम्युनिकेशन सैटेलाइट भी बोलते हैं। स्टूडेंट इसके बहुत सारे यूजेस है, तो यूजेस देखना है हमें। पहले तो ये जो सैटेलाइट है इनसैट, ये ग्रुप ऑफ द सैटेलाइट लॉन्च बाय इंडिया है, तो इससे हमें इस सैटेलाइट को हम कम्युनिकेशन सैटेलाइट बोलते हैं। तो ये कौन से पर्पस के लिए काम आता है? तो पहला उसका यूज है कम्युनिकेशन पर्पस के लिए, दूसरा है टेलीविजन कम्युनिकेशन, तीसरा है टेलीफोन के लिए और चौथा है रेडियो वेव सिग्नल ट्रांसमिशन। सो दीज आर द यूजेस ऑफ द कम्युनिकेशन सैटेलाइट। तो कम्युनिकेशन सैटेलाइट क्या है? उसका सेंस ऑफ रोटेशन और अर्थ का सेंस ऑफ रोटेशन सेम है, द टाइम पीरियड भी, रोटेशन टाइम जो है अर्थ का और ये सैटेलाइट का वो भी सेम है, और वो अर्थ से स्टेशनरी दिखता है, इसलिए इसको जियो स्टेशनरी सैटेलाइट बोलते हैं। सो दिस इज अबाउट द कम्युनिकेशन सैटेलाइट। अब दूसरा सैटेलाइट जो मैंने आपको बताया है, वो है पोलर सैटेलाइट। अब पोलर सैटेलाइट में हमें, पोलर सैटेलाइट किसको बोलते हैं जो पोलर ऑर्बिट में रिवॉल्व होता है अराउंड द अर्थ, दैट इज कॉल्ड एज द पोलर सैटेलाइट। अब ये जो है, दीज सैटेलाइट आर प्लेस इन अ लोअर पोलर ऑर्बिट, दे आर एट लो एल्टीट्यूड 500 to 800 किलोमीटर पे ये रहता है, रिवॉल्व होता है। नाउ इसका जो टाइम पीरियड है ना स्टूडेंट, टाइम पीरियड ऑफ द रिवॉल्यूशन, टाइम ऑफ रिवॉल्यूशन इज नियरली 85 मिनट्स। ये नियरली 85 मिनट्स है, सो दैट इट कैन ऑर्बिट द अर्थ 16 times per day। इसका जो टाइम ऑफ रिवॉल्यूशन है वो 16 times per day अर्थ को 16 time रिवॉल्व कर सकता है। देन इसके यूजेस क्या है? तो पहला तो है वेदर फॉरकास्टिंग के लिए यूज कर सकते हैं, दूसरा है मेट्रोलॉजिकल पर्पस, तीसरा है एस्ट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेशन, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन, एंड द नेक्स्ट इज स्टडी ऑफ द पोलर रेडिएशन। सो दिस इज अबाउट द पोलर सैटेलाइट एंड द कम्युनिकेशन सैटेलाइट।